गुड मॉर्निंग PP2 क्लास। हाउ आर यू बेटा? कैसे हैं आप सब? आज बेटा आपके सब्जेक्ट है इंग्लिश और उसमें टॉपिक करने जा रहे हैं हम साउंड ऑफ ए। टॉपिक करेंगे साउंड ऑफ ए। कल की क्लास में बेटा हमने बताया था आपको कि हमारे साउंड्स 5 होते हैं। ए, ई, आई, ओ, यू। कौन कौन से होते हैं बेटा साउंड्स हमारे? ए, ई, आई, ओ, यू। ये 5 साउंड होते हैं। 1, 2, 3, 4 एंड 5। क्लियर है? ये 5 साउंड होते हैं हमारे, ठीक है। और जो और बच गए हमारे अल्फाबेट वो होते हैं कॉन्सोनेंट, मीन्स व्यंजन। और ये होते हैं हमारे स्वर। स्वर मीन्स साउंड, साउंड मीन्स वोवल। ओके, तो आज इनमें से हम करेंगे पहले वाला ए साउंड, ठीक है। समझ आया PP2 क्लास? तो आज हम करेंगे साउंड ऑफ ए। सभी अपनी फोनिक्स की बुक ओपन करेंगे। PP2 क्लास पेज नंबर 16 ओपन करेंगे। साउंड ऑफ ए, ठीक है। साउंड ऑफ ए दिया हुआ है। तो आज हमारे चैप्टर का नाम है साउंड ऑफ ए, जिसे हम रीड करेंगे। आप केयरफुली ध्यान देंगे बेटा। देखिए साउंड ए, उसके साथ क्या राइट किया हुआ है? डी। अल्फाबेट डी राइट किया हुआ ना, तो ये क्या बन गया? एड। ए डी, एड। तो एड में हम कोई भी वर्ड प्लस करेंगे तो वो क्या बनेगा? DAD, डैड। DAD, डैड। LAD, लैड। LAD, लैड। SAD, सैड। SAD, सैड। अभी ये तीनों मैं आपको बोर्ड पे दिखा रही हूँ कैसे प्लस किए। फर्स्ट क्या है बेटा ए साउंड में? ए डी, ये दिया गया है। तो इसमें हम 3 वर्ड बने हैं, 3 वर्ड्स बनाए गए हैं। क्या है वो? डी प्लस ए डी, डी प्लस ए डी। D plus AD is equal to dad. ठीक है? D plus AD is equal to dad. D में प्लस हो गए, AD is equal to क्या बन के आ गया? डैड वर्ड हमारे सामने आ गया। लेटर D को हमने प्लस किया AD साउंड के अंदर, तो वो वर्ड बन गया डैड। DAD, डैड। DAD, डैड। नेक्स्ट है बेटा L प्लस AD इक्वल टू LAD, लैड। LAD, लैड। L plus AD, LAD, लैड। LAD, लैड। LAD, लैड। DAD, डैड। DAD, डैड। LAD, लैड। LAD, लैड। नेक्स्ट है बेटा S plus AD इक्वल टू SAD,
D sad. S plus A D is equal to sad. S A D sad. S A D sad. D A D dad. L A D lad. S A D sad. D A D dad. L A D lad. S A D sad. तो ये कौन से वर्ड थे बेटा? एडी वाले, एडी साउंड वाला, ठीक है। ए साउंड में एडी जो साउंड बनेगा ये उसके साउंड वर्ड थे। ओके, ध्यान दीजिए बोर्ड पे। तो आज हमने किया PP2 क्लास साउंड ऑफ ए का एडी साउंड। तो डी प्लस किया हमने एडी के साथ, तो क्या बन गया? डी ए डी डैड। डी प्लस ए डी इज इक्वल टू डैड। तो डी ए डी हो गया डैड। नेक्स्ट है एल प्लस ए डी इज इक्वल टू एल ए डी लैड। एल प्लस ए डी इज इक्वल टू एल ए डी लैड। एस प्लस ए डी इज इक्वल टू एस ए डी सैड। एस प्लस ए डी इज इक्वल टू सैड। तो डी ए डी डैड, एल ए डी लैड, एस ए डी सैड। डी ए डी डैड, एल ए डी लैड, एस ए डी सैड। समझ आ रहा है PP2 क्लास? आज से हमारे साउंड शुरू हो गए हैं, तो हम लेटर को ज्वाइन करेंगे, प्लस करेंगे। लेटर्स को प्लस करने के बाद एक न्यू वर्ड हमारे सामने आएगा। जैसे डी लेटर को हमने ए डी में प्लस किया तो डी ए डी डैड बन गया। एल लेटर प्लस ए डी में किया तो एल ए डी लेड वर्ड बन गया। नेक्स्ट है एस प्लस ए डी किया हमने तो एस ए डी सेड बन गया। क्लियर है PP2 क्लास? समझ आया आपको कैसे करना है? तो बेटा आपने अपनी इंग्लिश की नोटबुक में साउंड ऑफ ए टॉपिक डालना है एंड ए डी डाल के उसे सर्कल करेंगे एंड ए डी वाले वर्ड आप बनाएंगे। जैसे डी प्लस ए डी डैड, एल प्लस ए डी लैड, एस प्लस ए डी सैड। और इन्हें आप पहले अपनी नोटबुक में राइट करेंगे एंड देन बाद में आप इनको लर्न करेंगे। ओके, थैंक यू।